गाइस वी हैव मेड इट टू निंगला। लोगों की खुशी देखो यार, ऊपर स्नोफॉल भी चालू हो गई है। लाइस को ऑक्सीजन की कमी हो गई भाई, क्या करना है? ले जाना वापस, ले जाना पड़ेगा भाई वापस, क्योंकि रिस्क नहीं ले सकता आगे। हे गाइस वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मेरा नाम है जय, आप देख रहे हो जय सिंह व्लॉग्स। और आज की व्लॉग की शुरुआत हो रही है हानले से। कल रात को हालत इतनी ख़राब हो गई थी कि मैंने पहुंचने के बाद बिल्कुल व्लॉग नहीं किया, कि मेरा बैक पेन स्टार्ट हो गया है और बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। अभी भी ठीक है, रात को भी सो नहीं पाया अच्छे से, बट आज इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हमें जाना है उमलिंगला, विच इज़ दी हाईएस्ट मोटरेबल पास आफ्टर खारदुंगला। तभी सब वहीं के लिए रेडी हो रहे हैं। पहले हमें अपना होटल चेंज करना है, होटल चेंज करेंगे, उसके बाद फिर हम निकलेंगे फॉर उमलिंगला। एवेंजर चढ़ा दोगे आज? हाँ रोही भाई, एवेंजर चढ़ जाएगी आपकी? पक्का? आप पे मैं पूरा कॉन्फिडेंस दिखा रहा हूँ। बिल्कुल भाई। हाँ, टॉर्चन करने के लिए फिर मुझे रस्सी चाहिए। नहीं चलेगी तो खड़ी कर दूंगा। राहुल भाई गिव अप कर चुके हैं, गाड़ी में आ रहे हैं, ये नहीं चढ़ाएंगे ऊपर बोल रहे हैं। अच्छा नहीं मैं चलाऊंगा भाई। और कौन गिव अप कर रहा है? रावत की बाइक जाएगी नहीं क्योंकि उसकी टंकी नहीं खुल रही एक्सीडेंट के बाद। तो अभी 2-4 लोग गाड़ी में आएंगे और बाकी सारे बाइक पे आएंगे। चलो हाँ, हम तो गाड़ी वाले ही है। अच्छा सेक्सी क्षमा ये है हमारा दूसरा होम स्टे हाले में। एनर्जी आज तो लो रहेगी, बैक पेन हो रहा है बहुत तेज। कहाँ अमन सेठ? मजा आ रही? वहाँ घंटा आ रहा है, मजे दर्द हो रहा है, मजे कहाँ आ रहे हैं? गाड़ी धो रहा है ये, इसकी गाड़ी होने काम पे लगाया हमने। किस बात का डिले दीपक भाई, क्या हो रहा है पीछे? विंडो मॉडिफिकेशन की वजह से गाड़ी में आई दिक्कत। कौन सी मॉडिफिकेशन? विंडो मॉडिफिकेशन। अच्छा, इसीलिए गाड़ियों में कम से कम मॉडिफिकेशन कराएं, जैसा कंपनी दे वैसा ही दौड़ाएं। ये है बहुत दीपक भाई ने बहुत मुद्दे की बात की है, बहुत अच्छी बात की है। मॉडिफिकेशन की वजह से आज लोगों के, आई एम सॉरी टू से दिस, बट सही है, बात में दम है। तो BMW भाई ले गया है 4 लाख का गाड़ी, लेकिन उसमें अभी तक मॉडिफिकेशन नहीं करा है। पैसा बहुत है भाई के पास, बट नहीं करा है, क्योंकि भाई का कहना है जो कंपनी दे रही है उसमें चलाओ, आप कुछ एक्स्ट्रा मत लगाओ। पीछे सब रुके हुए एक के चक्कर में भाई। यही होता है ग्रुप में ट्रैवल करने का नतीजा। क्या कर सकते गाइस, ऑक्सीजन मास्क निकाल के बैठिए। लगा ले थंबनेल के लिए लगा था, मुंह पे लगा एक बार, थंबनेल निकालूंगा मैं। रुक जा भाई, शेयर किल भाई, ऐसे गिर जा नीचे, ऐसे अरे लेट जा सर उल्टा करके। लद्दाख में आई ऑक्सीजन। अरे यार रुक ना, तो बोले थे। अरे यार साला, इसको ऑक्सीजन की कमी हो गया भाई, क्या करना है? ले जाना वापस, ले जाना पड़ेगा भाई वापस, क्योंकि रिस्क नहीं ले सकता आगे। आ रहे हैं वो नहीं तो आते हो, लेकिन यार सिंपल रोड है, कुछ क्या इतना क्या ही है, इतना क्रेज की। भैया गाड़ी में बैठे हैं आप, अच्छा, ऐसा ही क्या? बाइक पर आइए, मजा आएगा। हाँ बहुत मजा। गाइस ये है उमलिंगला जाने का रूट, ऑफ रोडिंग वाला रूट। एक और रूट है जो टारमेक बना हुआ है, हमने ऑफ रोडिंग वाला रूट लिया है फ्रॉम हानले विलेज। सबको ऑफ रोडिंग करनी थी इसलिए। क्या सुंदर व्यू देखो, व्यू। गाइस उमलिंगला की चढ़ाई कर रहे हैं, दिक्कत हो रही है भाई सबको, थोड़ा फंस रहे हैं लोग। टर्निंग है, टर्निंग के साथ सैंड भी है यहाँ पे। हमें तो 4 लो लगा लिया है और गाड़ी अपनी तो स्मूथ जा रही है, बाइकर्स को थोड़ी दिक्कत हो रही है बस। क्या करना है? चलो से कुछ ही दूरी पे है, सही पे आगे देखो सारी हमारी बाइक। दीपक भाई एक पास है यहाँ पे उमलिंगला, वहाँ पे कहाँ जाना है हमें? ठंड है भाई, हाथ सब सूख गए। बहुत हार्ड सीधा टावर तोड़वा दो चाइना की। जा बहन व्यूज
मैं बता रहा हूँ जो मेरे 4 फोटो डाली है ना, एक और ये फोटो डालूंगा बस, मैं 10 लाख या 1 करोड़ तक तो मेरे जाएंगे। काम मतलब ये करेंगे, काम ये रवि भाई करेंगे। टावर पकड़ना अपना प्लान अब जान लो। उसके बाद उसमें बस एक जगह पत्थर मारना है, क्या उसके जनरेटर वाले पे वहाँ एक झंडा लगा दो, जय श्री राम। उसके बाद गवर्नमेंट भी बोल के दिखाए कुछ, ये करके दिखाओ भैया, ये बात तो सही है, मुद्दे की बात है। लोगों के हमने हजारों रुपए बचा लिए। और ऊपर से फिर पूरे इंडिया में आपका तेल का होगा, वीडियो वायरल हो गए, वाह। सेल्फी लेने के लोग। वाह। फिर आप ऐसे करके एक बार फिर आप यार देखो मैंने कुछ नहीं जो ये वाली लैंडिंग हुई है ना, लोगों की लैंडिंग गाइस क्विक लंच ब्रेक हमने खा लिया। अब हम चलेंगे उमिंगला की ओर। अमन भाई गाइस वी हैव मेड इट टू उमिंगला। लोगों की खुशी देखो यार, ऊपर स्नोफॉल भी चालू हो गई है। खुशी देखो, सब बाइकर खुश है, स्नोफॉल यो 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 अपने रोमिंग ट्रेन्स को ये बंद करो, इसका एक बात बोलनी है। भाई मजा आ गया। गाड़ी तो खींच ही नहीं रही थी भाई जैसे तैसे खींच के लेके आए ऊपर। जल्दी से ये लो। पड़ रही है लेकिन स्नोफॉल और स्नोफॉल। हीटर नहीं भाई, बाद में ज्यादा ठंड लगेगी। हम जा सकते हैं आगे, कोई दिक्कत नहीं। भैया वोट का डाल दो ऊपर, फ्रीज हो रहा है ना। वोट का गाइस वी हैव मेड इट टू पॉइंट जहाँ हमने खाना वाना खाया था। नीला करके वापस आ चुके हैं और सर दर्द कर रहा है, सर पकड़ लिया। अभी हमें फोटोला जाना है, फोटोला। बाकी लड़के वहाँ चाय पी रहे हैं। देखो फोटोला कुछ यहाँ खड़ा है, फोटोला जल्दी आ जाए। भाई थोड़ी सी आगे करोगे कुछ वहाँ पानी पी रहे भाई, पानी भरवा ले। बस पानी नहीं है अपनी बोतलों में। सब गाड़ी से गाइस, सब गाड़ी में घुसे कोई जगह है नहीं, सबको ट्रैवलर लाना चाहिए था, सबको बैठा बैठा के घुमाता है क्या चमा भाई कैसा लगा? खत्म। क्या चाहिए? जगह चाहिए। कंपनी वालों ने मना किया, इस गाड़ी में जगह नहीं है, तुम जगह मांग रहे हो। आ जाओ, चढ़ जाओ, ऊपर बैठ जाओ। आगे लो, ठंडा हो गया तो खत्म कर दिया। सर डाल के भी अच्छा लग रहा है भाई। कैसा रहा शिवम ब्रो आपका एक्सपीरियंस? मजा आ गया भाई, जहाँ भी काफिला जा रहा है बर्फ आ जा रही है। हम बर्फ लेके लग गया बर्फ, कारतूस लग गया बर्फ, लग गया बर्फ, नुब्रा भी ले गया हवा। तूफान तूफान बिस्किट बोनस गया, तूफान आया भाई साहब। मतलब काफिला जा रहा है तो मतलब हो रहा है कुछ ना कुछ। ब्रो चलो। धरती का अंत तो नहीं है काफिला। ए भाई ओए ये क्या कर रहा है तू? अलग है सब सब। देख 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 इसकी तो है, खत्म ही नहीं होती। तुम्हारी ये वो है क्या ससुरी? पकड़ के रखो यार। नहीं पकड़ूंगा मैं, क्यों पकड़ूं किसी और का? ले पकड़ लिया भाई सोच नंबर आने आते बैठ। ये ऊपर जा रहा है रोड, वहाँ जाना है। फोटीला बहुत ऊपर है भाई, लुमिंगला कोई फेल कर रहा है। लुमिंगला नजदीक है भाई, फोटीला ज्यादा दूर है। हालत खराब हो गई यहाँ तो। ये देखो रास्ते, और हम एकदम वो बन गए, केजीएफ बन गए। वो पहाड़ से हम लोग आए, अब ये पहाड़ पे जा रहे हैं। ये पहाड़ पे जा रहे हैं। भाई बना दो। अभी अपन रेस चलेगी गाइस, स्टे ट्यून्ड। गाड़ी भी खींच नहीं रही हो भाई। गाइस रास्ता देखो, ये आगे दिख रहा है तो वेरी टर्निंग, टू मच टर्निंग गाइस। गाड़ी भी नहीं खींच रही, ये कर रही है। टर्न्स देखो यार, टर्न्स। और ये हमारा काफिला। कौन गिरा? कौन गिरा है? पत्थर मारने फोटो खिंचा रहा था साले को। वो कौन गिरा बता तो? कोई नहीं गिरा तो रुका क्यों? क्यों रुके?
अरे दीपक भाई चल रहे थे सुमन भाई के पीछे, हाँ। तो उन्होंने कांच में देखा, उन्हें लगा कि स्कूटी लेके कौन आ रहा है पीछे से। फिर उनको लगा कि ये तो दीपक भाई है। तभी रोक दी। फोटो बिलीव नहीं करता मैं। गाइस ये मेरी तो फोटीला पास। ओ दीपक भाई उतरने की हिम्मत नहीं हो रही, इतना हवा चली ठंडी ठंडी हवा। अरे वो आगे चले गए क्या? क्षमा भाई आगे चले गए। जाने देना, कोई सीन नहीं। वो तो बोल रहे थे मैं रुकने वाला नहीं हूँ। जाओ दोनों जाओ ना, दो दीपक। निकलने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा, क्या हवा मार रहा है कान में सीधा। गाइस हम ऑफ रोडिंग कर रहे हैं। घाटा लूप्स वाला सीन हो रहा है, मेरे बाइकर्स भी सारे ऑफ रोडिंग कर रहे हैं। चलो ये डाला इतनी डाल दिस जिमनी ऑफ रोडिंग ब्रो, जिमनी ऑफ रोडिंग। जहाँ रास्ते दिखे वहाँ ले ले। मैं तो कुदा दूंगा यहीं से सीधा। मजा आ रहा। नहीं रे भाई वहाँ कुछ है ही नहीं, साले गाड़ी तो बचा के रखनी है। नहीं दिख रहा है और आगे नहीं दिख रहा यार। ये हमारे जय भाई डन ये करेंगे ऑफ रोडिंग, वाटर क्रॉसिंग करेंगे। देखिए ये ओ भाई साहब खतरनाक। ये करेंगे हमने वाटर क्रॉसिंग, कितना बड़ा पुल था। अब चलते आगे देखते हैं क्या स्टेटस है। पानी के फ्लो से टेढ़ा हो गया, नंबर प्लेट टेढ़ी हो गई। ये देखिए यहाँ से भाई साहब ले दिख रहा है, कोई है ही नहीं मास्टर। जो आए थे भी होता है। थक जाएंगे वे, लेकिन ऊपर से व्यू तो अच्छा रहेगा वे। वो अंकल से पूछ, इनसे पूछ। अबे कौन सा शॉर्टकट है भाई? अरे तेरी ये कहाँ चढ़ा रहा है साले। आ गए साले, गिरवा तेरे चक्कर में रहेगा तो गिरूंगा भाई। ये तो गिरने का रास्ता है भाई। गाइस लुक एट दिस व्यू, ऊपर से ले रहा एकदम। हाले और जा रहे हैं, मेरा तो पता नहीं चल रहा कहाँ जाना है।